हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है परितोष, आप देख रहे हैं ऑपरेटर परितोष। तो आज हम लोग महिंद्रा ट्रैक्टर का बैटरी के बारे में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आपका बैटरी में कुछ भी प्रॉब्लम आ गया तो उसको कैसे सही करा सकते हैं। ठीक है, और बैटरी में प्रॉब्लम आने से हम लोग का गाड़ी में भी स्टार्ट होने में दिक्कत देता है। ठीक है दोस्तों, और आपने कोई भी गाड़ी चला रहे हो उसमें भी बैटरी लगा हुआ रहता है। अगर आपका साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आ गया तो आप भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो को देखने का बाद। ठीक है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना गाइस, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। छोटा सा वीडियो है लेकिन जानकारी थोड़ा बहुत मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो बैटरी में 3 निशान रहता है। अगर वो 3 निशान को हम लोग अच्छी तरीके से समझ लेता है तो बैटरी में जो कुछ भी प्रॉब्लम आता है, जो कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है तो हम लोग आसानी से पता कर लेता है। ठीक है दोस्तों, वो 3 निशान कैसे होता है मैं अभी बता रहा हूँ। ये देखो गाइस, इसमें बैटरी में 3 निशान दे रखा है। ठीक है, इस 3 निशान के बारे में जो लोग जानते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, और जो लोग नहीं जानते उनके लिए थोड़ा बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि उनको पता नहीं होता है इस 3 सिग्नल का मतलब क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। और वीडियो को पूरा देखना गाइस, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो में थोड़ा बहुत जानकारी मिलती। 3 निशान दे रखा है, तो रेड का मतलब क्या होता है, सफ़ेद का मतलब क्या होता है, और ग्रीन का मतलब क्या होता है। और ग्रीन सिग्नल आ गया तो आपका बैटरी एकदम सही है। ठीक है, तो मेरा बैटरी अभी ग्रीन सिग्नल दिखाई दे रहा है, तो मेरा बैटरी एकदम सही है। अगर आपका बैटरी में भी सफ़ेद सिग्नल आ गया तो आपका बैटरी में सांस कम है। ठीक है, आपको सांस करना पड़ेगा। और रेड सिग्नल का मतलब हो गया आपका बैटरी में पानी कम है, आपको पानी डालना पड़ेगा। ठीक है, पानी पीने का पानी मत डालना, इसके लिए अलग से पानी डालना पड़ता है। इसके लिए भी जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। और चार्ज करने के बाद भी आपका बैटरी 10-15 दिन बाद, 1 हफ्ता बाद, 2-3 दिन के बाद फिर से आपका बैटरी चार्ज ख़त्म हो जाता है। इसका कारण होता है आपका गाड़ी में जो अल्टरनेटर रहता है, ये हो गया अल्टरनेटर, ये अगर ख़राब हो गया तो आपका बैटरी चार्ज नहीं होगा। ठीक है, ये अल्टरनेटर का काम होता है करंट को सप्लाई करना और बैटरी को चार्ज करना और लाइट वगैरह जलाने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ये अगर ख़राब हो गया तो आपका बैटरी चार्ज नहीं होगा। ठीक है, तो आपको अल्टरनेटर को सही कराना है, नहीं तो आपको नया लगाना है। ठीक है, तो रेड का मतलब हो गया आपका बैटरी में पानी कम है, और सफ़ेद का मतलब हो गया आपका बैटरी में सांस कम है। सांस इसलिए नहीं हो रहा है, जो आपका जो गाड़ी में जो अल्टरनेटर है वो ख़राब हो गया। ठीक है, और ग्रीन का मतलब हो गया आपका बैटरी एकदम बिल्कुल सही है, आप दिन 10 चला सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आज का वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। अगर आपको वीडियो देख के थोड़ा बहुत जानकारी मिल गया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही छोटा जानकारी आपके लिए लाते रहूँगा। और बेल घंटा ज़रूर दबा देना, क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा आपका पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना। जय हिंद, जय भारत।